जम्मू कश्मीर के डोडा में हुए आतंकी हमले में शहीद कैप्टन ब्रिजेश थापा की मौत पर चल रहा परिवार वालों का दर्द, कहा इतना आसान नहीं होता स्वीकार करना। हम चैन से सोए इसलिए जवान अपने प्राणों की परवाह नहीं करते। देश के सुख शांति के लिए वह अपने प्राण हंसते हंसते न्यौछावर कर देते हैं, लेकिन क्या यह बलिदान उनके परिवार वालों के लिए आसान है? क्या इस बलिदान को स्वीकार करना माँ बाप के लिए उतना आसान हो पाता है जितना हमें लगता है? हम सोच भी नहीं सकते कि उस माँ पर क्या बीतती होगी जिसने कभी 9 महीने अपने बच्चे को अपनी कोख में पाल और फिर उसकी अर्थी को कंधा देते हुए भी देखा। कितना मुश्किल भरा दर्द रहता होगा उनके परिवार वालों के लिए, यह हमारे लिए सोचना भी मुमकिन नहीं है। इसका अंदाजा हम कभी लगा ही नहीं सकते। जम्मू कश्मीर के डोडा में हुए सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ में देश के 4 जवान शहीद हो गए। शहीद हुए कैप्टन ब्रिजेश थापा की मौत पर उनके परिवार ने शोक व्यक्त किया। कैप्टन थापा के चाचा ने दर्द बयां करते हुए कहा कि लोगों के लिए यह कहना बहुत आसान है कि जवान ने अपने देश के लिए अपना बलिदान दिया, लेकिन इस बलिदान में उसकी क्षति को परिवार वाले कभी नहीं झेल पाते हैं। बता दें कि कैप्टन थापा के चाचा योगेश थापा ने जम्मू में बढ़ती आतंकी घटनाओं पर चिंता जाहिर की। योगेश थापा ने आगे कहा कि केंद्र सरकार को अब एक्शन में आना ही होगा, ऐसे नहीं चलेगा। सुरक्षा बलों पर बार बार हमले हो रहे हैं, अब तक उन पर कोई बड़ी कार्रवाई नहीं हुई है। कैप्टन ब्रिजेश थापा के चाचा ने कहा कि हम शव के आने का इंतजार कर रहे हैं, जिसके बाद हम पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जाएंगे। थापा के माता पिता दार्जिलिंग में ही रहते हैं। उन्होंने बताया कि वह 5 साल से सेना में भर्ती था और उनका लालन पालन सेना के इलाकों में हुआ है, क्योंकि उनके पिता सेना में कर्नल हैं। उन्होंने उम्मीद जताई कि आज शव सौंप दिया जाएगा। बता दें कि मुठभेड़ तब शुरू हुई जब सेना के जवान जम्मू कश्मीर पुलिस के विशेष अभियान समूह के एक संयुक्त दल ने सोमवार शाम करीब देशावन क्षेत्र के धारी गोटे उर्बागी में घेराबंदी और तालाशी अभियान शुरू किया था। मैं कर्नल भुवनेश कुमार थापा। आई गॉट द न्यूज थ्रू अ टेलीफोन कॉल फ्रॉम हिज पेरेंट यूनिट CO 145 AD रेजिमेंट। उनका CO gave me a call at about 10:30 in the evening yesterday. Then only I came to know. He broke the news to me that Bridges is no more. And I could not believe. Then I asked him to kindly recheck, maybe this is maybe, but he says, you know, this is confirmed. This is what he said. Sir, being an army personnel, you have lost your son. Yes. So how do you look into this? You see, my son was always, he wanted to be in the army. Right from the his childhood, he used to, you know, I said he used to wear my army dress and go around and used to feel good. And even after he had done his engineering, he takes his B.Tech, but still he was bent on going to the army only. And he did not, he was so much into that, he wanted to go to the army, he had a liking for army so much that he did not prepare much. Still he got through all the tests in the army, including the SSV. He cleared it in one go. In his batch of about, I think, 60 people, he was the only one who cleared all the interviews and everything, and including the medical, he was the only one in that particular batch during SSV. So he was just 27. Yes. So what's your feeling? Are you feeling proud or something else? I feel proud that my son has done something for our nation and for the security of the nation. And but only thing is that we will be missing him for the rest of our life. That is the only sad part that we have. Otherwise, I am happy that he's given his life for the country. Do you think government should take strong action against the militants? You see, government is taking action. It is not that they are not taking action. Only thing is, these sort of incidents keeps on happening because there are a lot of supporters within that area also, and it is because of the supporters that they get. That is how this thing is. So, we have to. The idea should be to wean the support base should not be a support base for the militant. Once that is done, then automatically I think the militancy
can be controlled. But there are a lot of support base for the military in JNK. That is reason. ये हमारा भाई का लड़का है, भाई का लड़का है, कल रात को ये मिलिट्री के साथ ये हुआ ना, उसने शहीद हो गया। वो तो कैसे हुआ हादसा? हाँ, अभी क्या करेंगे, कुछ क्या कहेंगे? शहीद हुआ है आपके घर से? अब हम लोग तो बॉडी वेट कर रहा है, बॉडी आने के बाद में हम लोग दार्जिलिंग लेके जाएंगे। हम लोग मेन घर पर दार्जिलिंग है, तो हिंदी का तो हम लोग दार्जिलिंग जाएंगे लेके बॉडी को लेके। तो वो कैसे थे, मतलब कब ज्वाइन किए थे इंडियन आर्मी? अभी ऑलमोस्ट 5 years हुआ इनका सर्विस, 5 years हुआ सर्विस। अभी लास्ट कब आया था घर में? हमने तो अभी फरवरी में फर्स्ट मार्च को तो रिटर्न हुआ है, इधर से छुट्टी करके जाके फर्स्ट मार्च को रिटर्न हुआ है। तो क्या मैरिड थे या अनमैरिड? एकदम अनमैरिड है। कैसे, कितना हिम्मत था वो? अब तो आर्मी एरिया में हुआ, उसका डेडी तो आर्मी में था, कर्नल था। अभी उनके घर में कौन कौन है आप? अभी तो ये सिलगुड़ी में तो मैं और हमारा छोटा भाई तो बाजी में सर्विस है इनका, और उनका मिसेस है मेरा बहू। बहू कभी ऊपर दार्जिलिंग रहता है, कभी इधर ही रहता है। तो सर बॉडी कब तक आएगा? सब एक्सपेक्टिंग कल तक, क्योंकि अभी तो बॉडी के लिए इन्फॉर्म नहीं हुआ है, तो उधर से डिस्पैच करने के बाद पता हो जाएगा। तो हमारे जो भाई है, ब्रदर है, उसको तब उनको सब डिटेल आ रहा है ना, उनको आ रहा है, हमको तो नहीं आ रहा है, उनको आ रहा है, तो उनको एग्जैक्टली उनको ही पता होता है। सर देश के लिए शहीद हुआ है, क्या कहना चाहेंगे? अब क्या बोले, देश शहीद तो देश के लिए तो हुआ है ना, लेकिन जो लॉस हम लोग को हुआ है वो तो कभी भी तो फुलफिल हो ही नहीं। सब लोग तो बोलता है देश के लिए शहीद हो गया, करने के लिए तो बहुत ईजी है, लेकिन जो हम लोग को जो लॉस हुआ है वो तो कभी भी फुलफिल नहीं हो रहा ना। गवर्नमेंट को स्ट्रॉन्ग एक्शन लेना चाहिए देश के खिलाफ, अब तो लेना चाहिए, लेकिन ऐसा तो डेली मिलिट्री के साथ डेली हो रहा है, डेली जा रहा है, ऐसा एक्शन अब क्या लेगा? गवर्नमेंट को तो लेना चाहिए ऐसे, तो जिस तरह से आर्मी पर्सनल का लॉस हो रहा है वो तो लाइफ का लॉस जो हो रहा है उसमें, इसके लिए तो लेना तो चाहिए, लेकिन कब लेगा कैसे लेगा वो तो अभी तक अभी कुछ पता नहीं। खाली डेली शहीद हो रहा है, डेली शहीद हो रहा है। मेरा तो योगेश पापा। और आप कौन है उनसे जिनका शहीद हुआ? उनका मैं पापा का बड़ा भाई हूँ, मेरा छोटा भाई है जो कर्नल थापा, भोलेश थापा। तो मैम आपका नाम, आपका परिचय? मेरा नाम नीलिमा थापा, मैं ब्रिजेश थापा के मम्मी हूँ। मैम आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या कहना चाहेंगे? अब क्या बोल सकते हैं, क्या रिएक्शन तो क्या हो सकता है ना, हमें अपने बेटा को गुमी कर दिया, अभी तो वही अभी तो आएगा भी नहीं कभी वो वापस। कब पता चला आपको? कल रात को पता चला, 11 o'clock को। वो तो बहुत ही डिसेंट था, और ऐसे मतलब कंप्लेन कभी नहीं करता था वो, ऐसे कंप्लेन करते ना लोग, ऐसे था ऐसे नहीं था, वो इज अ वेरी डिसेंट गाय। तो जैसे तो उसको आर्मी में जाना भी था, उसको बता भी रखा था हम लोग ने कि आर्मी में ज़्यादा लाइफ टफ होता है, क्योंकि उसने देखा हुआ है अपने पापा को। हमने बोला तो तुम या तो नेवी में जाओ या एयरफोर्स में, बता उसने वही फिर आर्मी में जाने के लिए सोचा। फिर तो मम्मी है आप, शहीद हुआ है आपका लड़का, देश के साथ लड़ाई करते हुए शहीद हुआ है देश के लिए, क्या कहना चाहेंगे? गर्व महसूस कर रहे हैं या क्या कहना? गर्व तो होता ही है ना, देश के लिए कुछ किया उसने है ना, तो देश के लिए तो कुछ किया हुआ है तो गर्व तो होता ही है। ये है कि उसके अलावा फिर उसको हमने अभी वो हमसे दूर गए ना काफी, उसके लिए भी हो सकता है सख्त कार्रवाई करना चाहिए तेजस के खिलाफ। वो तो करना तो चाहिए, अभी वो तो करेंगे, गवर्नमेंट करेंगे भी, अभी ऐसा तो नहीं है कि गवर्नमेंट ऐसे बैठेंगे, वो लोग करेंगे ऐसे भी। कल से ज्यादा डिप्लॉय हो रखा है वहाँ पे।